मैंने आज बनाया मैगी थुक्पा इस मल्टीपर्पज केटल में। इसमें आप राइस, पास्ता, बिरयानी, टी, मिल्क भी बॉईल कर सकते हो। अंदर से सेरेमिक की कोटिंग है। ऑयल डाल के चॉप जिंजर गार्लिक को भून लिया है, फिर डाला है स्लाइस्ड अनियन और टोमेटो। इसको थोड़ी देर पका लेंगे। थोड़ा सा सॉल्ट डाला है, फिर इसमें ढेर सारा पानी डाल देंगे। सॉसेस में डालेंगे सोया सॉस, विनेगर, केचप, रेड चिली सॉस, ब्लैक पेपर एंड रेड चिली पाउडर। फिर इसमें अपने पसंद की सब्जियां डालेंगे और मैगी नूडल्स कवर करके कुक करेंगे 5-6 मिनट के लिए। फिर मैगी मसाला डाला है एंड आवर मैगी थुक्पा इज रेडी। आप इसे गरम गरम ही सर्व कर सकते हो इसी केटल में। इजी टू कैरी है एंड आप इसमें और भी बहुत चीजें बना सकते हो। कमेंट फॉर लिंक एंड डू गिव इट अ ट्राई।